इस वक्त हम एक स्टॉल पर मौजूद हैं और यहाँ पर इन्वायरमेंट को लेकर कुछ अर्थ दिखाई गई है। शायद ये पोल्यूशन और वर्ल्ड की ग्रीनरी को कुछ के बारे में कुछ बताना चाह रहे हैं। आए हम इनसे जानते हैं कि प्रोजेक्ट उन्होंने क्यों क्रिएट किया है। ये हमने इसलिए क्रिएट किया है क्योंकि हम इसमें दिखाना चाह रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग इतनी बढ़ रही है कि पहले जो था वो ऐसा था और हम लोगों ने गंदगी फैला के हम ऐसा कर दिया है इसे, और हमें चाहिए कि हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ रखें। इसलिए हम लोगों ने ये प्रोजेक्ट ग्लोबल वार्मिंग पे बनाया, क्लाइमेट चेंज पर। देखा आपने इस कितने छोटे से स्टूडेंट्स ने कितनी खूबसूरती से माहौलियाती आलूदगी के टॉपिक को उठाया है। इसी तरह हम आगे चलेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि प्रोजेक्ट के साथ इन्होंने कुछ इक्विपमेंट भी साइंसी और टेक्निकली टर्म्स के साथ उसके साथ अटैच किए हैं। हम आगे बढ़ेंगे, हम आपको दिखाएंगे और भी लोग हैं इस प्रोजेक्ट में जिनका हिस्सा है। हम उनसे बात करेंगे इस प्रोजेक्ट के बारे में। क्या कहेंगे इस प्रोजेक्ट के बारे में? हम यही कहेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम। सो मैम, हमारे जो रोबोट है, इन रोबोट की इन्वेंशन हर जगह हो रही है। तो पाकिस्तान सोच रहा है, इन्फॉर्मेशन कर रहा है, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है हर जगहों पे जाकर। जैसे कि यूएस है और एबीसी में बहुत ज़्यादा वो रोबोट की तादाद लाखों में हो गई है। और हम चाहते हैं, हम लोग ने इसको रिसाइकिल किया है डस्टबिन से, वुड से, प्लास्टिक से और सीडी से। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में भी ऐसे न्यू इन्वेंशंस आएँ ताकि हमारा मुल्क का भी नाम रोशन हो और आगे बढ़े। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। देख रहे हैं आप हमारे मुल्क में कितना टैलेंट है, स्टूडेंट्स कितने टैलेंट भरा हुआ है स्टूडेंट्स में। तो ऐसे प्लेटफॉर्म को हमें प्रमोट करना चाहिए, हमें स्टूडेंट्स को इनकरेज करना चाहिए, क्योंकि ये स्टूडेंट्स हैं जो मुल्क को कौम का सरमाया है। इस वक्त हमारे साथ एक स्टूडेंट हैं, इन्होंने एक प्रोजेक्ट बनाया है जो कि ब्लाइंड लोगों के लिए है। हम उनसे बात करते हैं कि इस प्रोजेक्ट का क्या बेसिक पर्पज़ था। ये जो है ब्लाइंड, पाकिस्तान में ब्लाइंड पर्सन बहुत घर में ही रहते हैं, बाहर नहीं निकलते। हम चाहते हैं ब्लाइंड पर्सन जो है बाहर निकले। हमने इसलिए स्टिक बनाई है, ब्लाइंड पर्सन आराम से ट्रैवल नहीं कर सकते। हमने इसमें इसको हम कह सकते हैं थर्ड आई ऑफ ब्लाइंड, यानी ब्लाइंड पर्सन की तीसरी आँख, इसको कह सकते हैं। ये अल्ट्रासोनिक सेंसर है, ये वायर्स हैं, इसके अंदर हमने ESP32 लगाया है और ये है हमारे पास स्विच, जिसके ESP32 से हमने सारी वायर्स जो है कनेक्ट करी है, जिसके थ्रू जो है वो आसानी से कोई ब्लाइंड पर्सन जा रहा है बाहर, सामने कोई भी ऑब्स्टिकल या ऑब्जेक्ट आए तो वो आराम से वाइब्रेट होके और बजर बजा के उतार सकते हैं। मैं आपको डेमो करके दिखाऊँ? Sure. देखिए, मैं पहले हम ऑन करेंगे, सामने जो भी ऑब्स्टिकल आएगा अलार्म बजेगा, इससे ब्लाइंड पर्सन जो है अलर्ट हो जाएगा और जो है आसानी से ट्रैवल कर सकता है, अपनी डायरेक्शन चेंज कर लेगा। लेकिन बाहर के मुल्क में जो है ये ब्लाइंड स्टिक नहीं है। हम चाहते हैं ब्लाइंड स्टिक बाहर के मुल्क में भी हो। ब्लाइंड पर्सन जो है बाहर के मुल्क में आसानी से कर सकते हैं ट्रैवल। किसके ब्लाइंड स्टिक नहीं है फिर भी वो गाइड पेट्स होते हैं, यानी डॉग या कैट, उसको इतना ट्रेन करते हैं कि वो आराम से बाहर जा सकें, वापसी घर भी आते हैं वो डॉग्स उनको लेकर। सामने कोई हॉल वगैरह कुछ भी आ रहा है, आराम से वो वापसी घर पहुंच जाते हैं। फ्यूचर में हम ये करेंगे कि इसमें GPS लगाएंगे, जिसके थ्रू जैसे फॉर एग्जांपल ब्लाइंड पर्सन जो है बाहर गया और अपने घर का रास्ता भूल गया है, उससे नहीं पता चल रहा, तो उसकी फैमिली मेम्बर है, GPS के थ्रू मोबाइल में उसकी डायरेक्शन बता सकते हैं, आसानी से वो वापसी घर आ सकता है। थैंक यू। जब ये स्टिक बिल्कुल फाइनलाइज हो जाएगी तो इससे परचेजिंग प्रोसेस क्या होगा? हम कहाँ से इसे परचेज कर पाएंगे? इसको हम ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान से भी ले सकते हैं, लेकिन ये बाहर के मुल्क में ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए तो हमने ऐसी डेमो बनाया है, बिल्कुल परफेक्ट नहीं है, लेकिन जो